बात सुन लो मेरी यकीन भाई यहाँ पास नहीं भाई तो ना मेरी बात तो सुन लो भाई रास्ता बता रहे यार तो जी भाईजान आगे आपका यार जस्ट एक नई वीडियो के साथ। तो यार वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, एंड तक देखिएगा। तो इसमें जिन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ उन पे जाकर मैं करने वाला हूँ प्रैंक। तो प्रैंक बहुत इंटरेस्टिंग है, एंड तक देखिएगा। तो मैं चलता हूँ प्रैंक की तरफ, मिलता हूँ आपको प्रैंक के एंड में। भजन बात सुनिएगा यार, आपको पता है यहाँ पे लिबर्टी का गोल चक्कर कहाँ पे होगा? हाँ जी पता है भाई। तो कहाँ पे है ये आपने इधर से वो पल्ली साइड पे जाना है। तो ओ भाई छींक क्यों मार रहे हो यार, पागल हो गए हो यार, आपको पता नहीं गाना चल रहा है यार। क्या हुआ? थोड़ा सा पीछे होके मेरे से बात करे, आपकी मेहरबानी। मैंने तो आगे बात नहीं लगाया हुआ। अच्छा हाँ तो मैं आपको रास्ता बता, मेरी बात तो सुन, मैं बताता हूँ, मेरी बात तो सुन, बताता हूँ ना आपको रास्ता। मैम बात सुनिए। अस्सलाम वालेकुम। आपको पता है यहाँ पे लिबर्टी का गोल चक्कर कोई बता रहा था? आप यहाँ पे जाएंगे ना तो आगे आपको वहाँ पे स्पीकर मिलेगी। तबीयत खराब है तो थोड़ा मेडिसिन वगैरह लेना। हाँ वो मेरा थोड़ा ना किसी ने कहा शिकायत वगैरह, तो मसला मेरे ना हुआ है मेरा, तो सॉरी मैं जा रहा हूँ, मैं चेक करवाने जा रहा हूँ। भैया बात सुनना। अस्सलाम वालेकुम यार, कैलवरी ग्राउंड जहाँ से जाएंगे ना पीछे उल्टे आ जाना। हेलो भाई, क्या हुआ? क्या हो गया भाई? क्या हुआ? मेरी ना तबीयत बहुत खराब है। आपको नहीं पता? नहीं मेरी तबीयत बहुत खराब, मेरी बात सुन लो, मेरी यकीन मान लो, बहुत तबीयत खराब है भाईजान। बात सुनना। अस्सलाम वालेकुम यार, आपको पता है कैलवरी ग्राउंड कहाँ पे होगा यार? उस साइड पे है, इधर से जाए उधर से। नहीं वो कैलवरी के बता रहा हूँ, एक मिनट। कैलवरी ग्राउंड कहाँ पे? सॉरी भाई उधर जाएंगे ना साथ। भाई बात सुनना। अस्सलाम वालेकुम यार, मुझे ना यहाँ से जाना है कैलवरी ग्राउंड। आओ अगर रास्ता बताओ। भाई यार पागल तो नहीं है? आगे बढ़ यार, मेरी तबीयत खराब है दूर हो जाना यार। यार। राउंड अबाउट किसी ने कहा कि वहाँ पे गोल चक्कर है कोई लिबर्टी का ना। भाई अब इधर से जाएंगे ना राइट साइड में। किधर से? आपने जाना है राइट से, इधर से। हाँ राइट जाके आपने वहाँ पे सीधा जाएंगे गोल चक्कर। बास अस्सलाम वालेकुम। भाई क्या हाल है? ठीक मैं लिबर्टी का, आपको पता है गोल चक्कर कहाँ होगा? थोड़ा आप सीधा जाए ना, वो आगे कहाँ सॉरी कहाँ से आएगा? थोड़ा सीधा जाएगा। बात सुन लो, मेरा मसला ना है भाई ये साथ ही है, इधर सेंटर प्लान जाएंगे ना उसके बाद। भाई मुझे लग रहा है आपकी तबीयत खराब है। क्या हुआ? लग रहा है आपकी तबीयत। हाँ वो थोड़ी मेरी तबीयत जाए ना चेक नहीं, मैं जा रहा हूँ। अच्छा मुझे लिबर्टी का गोल चक्कर था कोई यार। यार क्या कर रहे हो यार? रास्ता बदतमीज से लड़के हो यार। अस्सलाम वालेकुम यार, यहाँ पे होगा था लिबर्टी राउंड अबाउट कहाँ होगा? कहाँ पे, किस साइड में? इधर ही है यार। मेरा मसला भाई बात तो सुन लो, बात तो सुन लो। आपने मार्क्स में पीछे हो गए मेरे से खड़ा हुआ है ना, आपको नहीं पता वायरस चल रहा है यार। यार छींक मेरे पे ना मारो, मैं आपको रास्ता बताता हूँ। अच्छा मुझे बता दें कहाँ से? आपने इधर से पल्ली साइड पे जाना है या ये लिबर्टी के यहाँ से गोल चक्कर आया? चक्कर आएगा भाई रास्ता बता रहे यार। हेलो हेलो, क्या हुआ? मेरा मसला है यार, नहीं पता बीमारी चल रही है। मेरी तबीयत खराब है। ओ भाई तेरी तबीयत खराब, साड़ी तरह ना खराब कर। हाँ मैं नहीं करता, रास्ता बता दो भाई उधर से जाएगा। अच्छा बात तो सुन लो यार, मैं छींक मार दूंगा, मैं कसम वाली बात तो सुन लो यार। पहले ही इतना मसला है यार, आप क्या? कौन सा मसला यार? रास्ता तो बता दो ना यार, क्या हो गया था यार? मसला है यार, रास्ता बता दो, क्या हो गया? चलो कहाँ से आए हो? सॉरी इधर से भाई, कहाँ से? यहाँ पास नहीं भाई तो ना क्या हुआ? हाँ बताए ना रास्ता। यहाँ से जाएंगे ना थोड़ा, वहाँ भी जाके आपको स्पीड मिलेगी तो आप उसमें बैठ। क्या हुआ? पहले रास्ता तो बता दे।
क्या हो गया, मैं गरीब हूँ। तो बात सुन लो मैम, इशू नहीं है, मेरी बात सुन, बात तो सुन लो यार, मेरे जाने हैं यार, कैसे पहुंच जाऊँ मैं वहाँ पे? साथ ही है भैया ना, आप जाए ना इधर चेक करो। मेरी बात तो सुन लो भाई। आपको मेरे मुल्क की क्या हालात है, आप इस तरह की नहीं, हाँ मुझे पता है, लेकिन चल रहे हैं आप जो है ना, मुझे भी शिकायत है ना यार इस चीज़ की। एहतियात करो ना आप जो है ना, मुझे भी लगता है आप करवाओ। तो आपने मास्क नहीं पहना हुआ तो आपसे मुझे भी हो सकता है ज्यादा। सॉरी, मेरा रास्ता, सॉरी मैं लास्ट टाइम बता दें मैं बीमार हूँ, जल्दी जाना है। जाना राइट से सीधा होएंगे ना। अच्छा, यहाँ आगे आगे जो पहला गोल चेक कराएगा वो लिबर्टी राउंड अबाउट है। क्या बदतमीजी है यार, कि मैं रास्ता बता रहा हूँ, ऊपर से तुम ड्रामे कर रहे हो। नहीं, वो मेरी तबीयत है ना, मसला है यार भाई। हाँ मेरे रास्ता बता दो। एक मिनट थोड़ा दोबारा बता देना मेरा रास्ता ना यार। पागल है यार, क्या हो गया, मेरी तबीयत खराब है यार, करवा ले तो ना यार, मुझे तो बता दो 1 मिनट। जा डॉक्टर को जा, तुम भाग गए हैं। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो गाइस। अगर ये वीडियो आपको पसंद है, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अभी तक आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करें यार, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन ऑन करना मत भूलिएगा। अगर आप अपडेट रहना चाहते हो कि मेरा नेक्स्ट टाइम वीडियो कब आ रहा है, तो मेरे सोशल लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उधर जाके भी आप अपने भाई को ऐड कर सकते हो। एंड आई विल कैच यू गाइस नेक्स्ट टाइम, पीस। Raindrop, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.